डी प्रिंटिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, रोबोटिक्स और नई टेक्नोलॉजी में रुचि रखते हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफी उपयोगी होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखिए, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेक टाइटंस के साथ जुड़े रहें। मैं हूं अमन कुमार शर्मा और मेरे साथ हैं शुभम कुमार तिवारी। चलिए शुरू करते हैं। 3D प्रिंटर ऑल पार्ट्स डिसअसेंबल।